हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बहुत टाइम के बाद आपके साथ आई हूँ। इट्स ऑलमोस्ट बीइंग 4-5 months आई थिंक सो, बिकॉज मैं छोटा बेबी हुआ एंड शी इज़ नाउ जस्ट टुडे शी हैज़ completed 4 months। एंड मेरे एल्डर सन के साथ इट वॉज वेरी एक्सट्रीमली टफ दोनों को संभालना प्लस माई बिजनेस। सो इट वॉज डिफ़िकल्ट, बट मैं आज आई हूँ बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ शेयर करने के लिए जो मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया, बिकॉज आई लिव इन द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द इंडिया, बेसिकली पंजाब। सो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी रहती है एंड वेट आई लिव इज़ द मोस्ट कोल्डेस्ट एरिया ऑफ पंजाब। सो छोटे बेबी को रखना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया था। एंड व्हेन शी वाज 1.5 months उसको बहुत ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन हो गया था। एंड व्हेन जब हम लोग उसको डॉक्टर के पास लेके गए, बट आई मीन शी कैन नॉट अपनी वॉइस तक नहीं निकाल पा रही थी। शी कैन नॉट स्क्रीम, सो लाइक इतना ज़्यादा हो चुका था, इतनी ज़्यादा सर्दी आ चुकी थी उसको। एंड जब मैं इसको लेके गई तो डॉक्टर ने बोला कि सर्दी के कारण इट्स गोइंग टू बी लाइक दैट ओनली फॉर किड्स। एवरी 15-20 दिन में हो सकता है आपको आना पड़ेगा। बट आई वॉज नॉट रेडी, क्योंकि अगर बार बार चेस्ट में इन्फेक्शन ऐसे बच्चों को लगता है तो उनके चेस्ट के कमज़ोर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। एंड इट्स नॉट गुड फॉर अ ग्रोइंग बेबी, एंड स्पेसिफिकली फॉर फर्स्ट 2 years, मोर स्पेसिफिकली फॉर फर्स्ट 6 months, बिकॉज उनके ग्रोथ सबसे ज़्यादा होती है उस टाइम पे। सो मैंने बहुत ज़्यादा आयुर्वेद में सर्च किया। एक आपको याद होगा, सबको आइडली पता होगा, एक जायफल होता है दिस। ये मैंने अपने बेटे को बहुत ज़्यादा दिया है। जायफल आता है, यू कैन फोकस इट, ऐसा होता है। आप किससे पूछेंगे मिल जाएगा। इसको बीच में से काटेंगे तो ऐसी लाइंस हो जाती हैं लाइक सुपारी की तरह। इसको घिस के पानी के साथ, तो मैं अपने बेटे को तो बहुत ज़्यादा देती थी। एवरी डे रात को सोने से पहले घिस के दे देती थी। शहद में देना, शहद में सकते, पानी के साथ देना, पानी के साथ दे सकते हैं। कद्दूकस में हल्का सा घिस के आप बड़े बच्चों को दे सकते हैं। और छोटे मेरी बेटी के लिए मैं जैसे चंदन घिसते हैं उसमें उसमें करती थी, मैं घिसती थी। और उबलता हुआ पानी से पहले साफ़ करके फिर उसको उबलते हुए पानी में घिस के, क्योंकि वो बहुत जल्दी ठंडा होता है घिसने में ही, उसको मैं हाफ़ चम्मच पिलाती थी। बट वो भी इफ़ेक्टिव नहीं हो पा रहा था, इतना ज़्यादा ठंड, और बार बार दिन में 2-3 बार देना इट्स नॉट, बहुत टफ है। सरसों का तेल लगाते हैं, बहुत सारे रेमेडीज़ हैं, उसका मैं एक अलग करूँगी। अगर आपको इतनी सर्दी में नहीं है तो जनरली आप क्या कर सकते हो, उसका मैं एक अलग वीडियो लूँगी। देन मेरा एक आयुर्वेद के हमारे डॉक्टर थे जिन्होंने मेरे बेटे का बहुत सीवियर डिहाइड्रेशन रोका था। सो आई कॉन्टैक्टेड हिम, ही इज़ इन गुजरात, बड़ौदा। सो उन्होंने मुझे फ़ोन पे बताया कि पहली चीज़ क्या होती है कि जब आपका बच्चा आपकी फीड पे हो रहा है, फीड पे है, तो अगर माँ को सर्दी है तो बच्चे को होगी। सो पहली दवाई तो माँ ले। सेकेंड, अगर उसी से ठीक नहीं होता है बच्चा तो फिर उसको बाहर से मेडिसिन दी जाती है। सो मैंने मेडिसिन्स ली, मुझे भी आयुर्वेद की दिया, उससे तो ठीक हो गया, मैं खुद ठीक हो गई तो वो भी ठीक हो गया। पर उसकी खुद की सर्दी नहीं जा रही थी, तो उन्होंने मुझे एक चीज़ रिकमेंड भेजा मुझे इनफैक्ट पूरे करके। ये होती है खोखी। इट्स अ कफ सिरप एंड स्पेसिफिकली फॉर लेस देन 5 year किड्स। मैंने अपनी बेटी को 2 महीने से मैंने देना शुरू किया, एंड ट्रस्ट मी, उसका एक भी दिन जुकाम नहीं हुआ, इनफैक्ट नोज़ ब्लॉक भी नहीं हुआ है। बस हाफ स्पून, दैट्स इट, हाफ स्पून। इसके मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। अगर आप ये खोखी, इट्स जस्ट 70 रुपीज़, या इट्स जस्ट 70 रुपीज़ द MRP, यू कैन सी दैट। और इसकी एक्सपायरी इज़ 2022, सो बहुत चलेगा। मेरी एक छोटी सी बॉटल मेरे बेटे ने और इस दोनों ने मिलके 2 महीने आराम से चला दी है। मैंने बेटे को भी देती हूँ, यहाँ भी देती हूँ। दिस इज़ द बॉटल, दिस इज़ द लेंथ खोखी। इफ़ यू कैन अरेंज इट, इट विल बी अमेजिंग। जस्ट हाफ स्पून। मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स भी बता देती हूँ। इट्स वसा, इसमें मुलेठी, मुलेठी होती है जो गले के लिए होती है, फॉर थ्रोट इन्फेक्शंस के लिए, एंड तुलसी, हल्दी,
सॉल्ट, जो अदरक नहीं बच्चों को देना चाहिए, तो उनका सॉल्ट का वर्जन बच्चों को दिया जाता है, बिकॉज बहुत छोटे बच्चे अदरक में उनको कंजेशन, मतलब गले में एकदम कंजेशन टाइप का हो जाता है, दे कैन नॉट समटाइम्स ब्रीथ बिकॉज अंदर हो जाता है, तो उनको सॉल्ट का वर्जन दिया जाता है ताकि वो अंदर जाके गर्म में इफेक्ट दे। एंड कांतकारी, सोमवल्ली, त्रिकाटू, हंगरी, लौंग, पीपली और नीलगिरी का ऑयल, बेसिकली यूकेलिप्टस ऑयल होता है, ये खाने वाला होता है, रिफाइंड होता है मोर। तो ये बेसिकली इनकी चीज़ें हैं। अगर बड़े लोग खाएं, हम लोग जैसे मैंने भी इसको लिया है, मैंने सबसे पहले लिया, काफ़ी मेरी बेटी ठीक हो गई, क्योंकि मैं बहुत डर रही थी कि वो छोटी है, मैं कैसे कैसे उसको दे दूँ, बट मुझे लगता है मुझे बहुत पहले दे देना चाहिए था। सो बड़े बच्चों के लिए 1 से 2 चम्मच दिन में 3 बार, और छोटे बच्चों के लिए हाफ स्पून दिन में 2 बार। और अब वो टाइम है कि मैं उस, ज़्यादा सर्दी होती है तो मैं उसको हाफ स्पून दे देती हूँ, हाफ इन द डे एंड हाफ इन द नाइट, सोने से पहले, या कभी कभी हाफ सिर्फ शाम को देती हूँ इफ़ शी इज़ कम्प्लीटली फाइन। अगर मुझे लगता है कि हाँ भाई आज सर्दी ज़्यादा हो गई है, मैंने उसको नहलाया है तो थोड़ी सर्दी ज़्यादा हो सकती है, उसको हल्की सी ठंड लग गई है, मैं उसको आज कहीं बाहर घुमाने वॉक पे ले गई तो ठंड लग सकती है, सो प्रिकॉशनरी ऑल्सो आई गिव हाफ स्पून। इट्स कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑल इंग्रेडिएंट्स आर टोटली फाइन। अगर आप उसको डेली दें तो ये बेसिकली मेडिसिन डेली के लिए ही है। सो इफ़ यू गिव हर डेली, इफ़ यू गिव योर चाइल्ड डेली, इट्स कम्प्लीटली ओके। या इन इंग्रेडिएंट्स से मिलता जुलता आप कोई भी कॉन्कॉन्केशन डॉक्टर से मिलके ले सकते हैं। आयुर्वेद इज़ वेरी गुड बिकॉज डेली एंटीबायोटिक पे जाना इट्स नॉट रिकमेंडेबल। आपको बहुत अच्छे पीडियाट्रिशियंस जो होंगे, मैक्सिमम पीडियाट्रिशियंस आपको बोलेंगे डेली में आप तब थोड़ा सा बच्चे को, खुद को भी इम्यून सिस्टम डेवलप करें। एंड दिस मेडिसिन और इन इंग्रेडिएंट्स की कोई मेडिसिन होता है, ये बच्चों को क्योर नहीं करती है, दिस बेसिकली इन्हांस और उनके को इम्यून सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग बनाता है। इट इन्हांस द इम्यून सिस्टम ऑफ द किड्स। सो आई वुड रिकमेंड दिस काइंड ऑफ आयुर्वेदिक विद, और या तो आप जायफल तो आप डेली दे सकते हैं। मैं अपने बड़े बच्चे को ड्यूरिंग फीवर और उसमें क्या देती हूँ उसका मैं अलग एक वीडियो लूँगी, बट दिस स्पेसिफिकली इज फॉर कोल्ड एंड कफ और एनी काइंड ऑफ नोज़ ब्लॉक जो बच्चों को बार बार होता है। क्योंकि मैंने इसको देने के बाद मेरी बेटी का एक दिन नोज़ ब्लॉक नहीं हुआ है, जबकि मुझे उसका ऐसी हालत हो गई थी, इतना नोज़ ब्लॉक उसका रहता था कि मैं उसको जब तक उसको मैं स्टीम ना दे दूँ और मसाज ना कर दूँ सरसों के तेल से, उसका नहीं जाता था। सो आई थिंक दो सच स्मॉल किड्स यू नीड समथिंग गुड, समथिंग मोर स्ट्रॉन्गर, यू नीड समथिंग इंटरनल यूज़ ऑल्सो। सिर्फ बाहर ही लगाने से काम नहीं चलेगा। सो आई दैट वॉज वेरी गुड फॉर मी। आई वुड मैं जो मेरे डॉक्टर हैं उनका भी मैं नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी इन केस यू वांट टू टॉक टू हिम। ही इज़ फ्रॉम गुजरात एंड उनका जो ही इज़ अराउंड 60 ईयर्स ओल्ड, सो उनका एक्सपीरियंस बहुत अमेजिंग है एंड मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस उनके साथ बहुत अमेजिंग है। सो इफ़ यू वांट टू कॉन्टैक्ट देम यू कैन कॉन्टैक्ट हिम, ही कैन सेंड यू बाय कोरियर इफ़ यू वांट टू। सो दैट्स इट, थैंक यू।